तो दोस्तों आज जब मैं अपने टोचन कीन से ट्राली को लेकर अपने घर जा रहा था तभी 3 ट्रैक्टर वाले मेरे ट्रैक्टर को रुकवाते हैं और मुझसे कहते हैं कि अरे रोहित भाई, आपके लिए एक चैलेंज है, अगर आप में दम है तो हमारे तीनों ट्रैक्टरों को एक साथ टोचन में हरा के दिखाओ और आप हारोगे तो अपना ट्रैक्टर हमें देना पड़ेगा और हम हारे तो हम अपना ट्रैक्टर आपको दे देंगे। तो मैं भी कहता हूँ ठीक है, तो मैं अपनी ट्राली को ट्रैक्टर से अलग कर देता हूँ। तो दोस्तों टोचन लगाने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे और हम टोचन लगा लेते हैं और हमारा टोचन मुकाबला शुरू होता है। और काफी देर टोचन चलने के बाद मैं काफी मुश्किल से जीत जाता हूँ और तीनों ट्रैक्टरों को अपनी ट्राली में लोड करके चला जाता हूँ।